चलो वन है। मार, अरे उधर मत काट, मार। आजा भाई, आजा। बॉल बन गई यार, भाई बना देता तो ज्यादा उठा देता। अंदर फिर अच्छा घूम पीछे को। हाँ भाई पीछे इसको कवर, इसको फैनो यार अब भाई एक शॉट अंदर ले या पिंगिंग आने दो, पीछे कर दो। ओ आबोल आगे चलो या गोल में मार दे खाली है अपने ले लो जाओ एक शॉट आगे सीधा सामने से पूछ के भाई लेफ्ट नाइस
आने का ठीक है। हाँ लग गया है ना आगे बाहर सॉरी Bro, you have to hold it in support. वो आ रहा है? हाँ बता देना आप 10 मिनट के बाद मारते पर आजा भाई आजा लो मैन ऑन उनको दो सामने उनको दो यार मारो लो पीछे देखो अरे देते गुड वन लाइन देखो आराम से इजी बॉल या अपने गोल पे मत डाल ये छोड़ ले शॉट कोई लेके जा 3 है यार इजी प्लीज उठा दो यार सॉरी शॉट तक लेते ना वेरी गुड पास बैक मार बॉल पे गुड गेम गाइस गुड गेम ब्रो प्ले द सिंपल कर भैया इजी पास कॉल फॉर मी आई कम टू यू
लावडे आधा घंटा टाइम का मारने के लिए देखो आगे सीधा बैक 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 आधा घंटा लाइन लाइन स्टैंड ऑन लाइन आगे राइट साइड लेफ्ट हां देख शॉट लेफ्ट हां स्टैंड ऑन अबे तेरे को ले ले गुड पास कीपर टीम का है कोई अबे ले तो लो आउटसाइड भाई आउटसाइड है यार क्या कर रहा है शॉट यार सिंपल पास तुरंत सिंपल पास पास शूट क्या हाँ आजा आजा शान मार आगे देख के लगे थे किसकी है बोल ना बोल अच्छा भाई सेंटर में डाल दो ना दिनेश हां हार बोल ले जल्दी पीछे पीछे यार एक तू है हार बोल कम ऑन गाइस ऑन वन डाउन ये यार बोल अरे यार बोल देखो खाली है यार आगे आया हुआ है अबे सॉरी गोल से मार दो ना डायरेक्ट आगे आया हुआ है कट करके वेट द टाइम और यार पास है ना ले ले अरे अब बॉल ठीक है कवर दबाओ यार सॉरी भाई पीछे देखा नहीं था यार पीछे नहीं हर जगह देखना होता हाँ हाँ यस यस सब अंदर है बैक अभी इतने भी क्या खुलेगा या कीपर आगे है देखो देखो आगे लेफ्ट में जा स्ट्रेट लेफ्ट कर अरे
इधर मत कैमरा वो लोग कुछ काट वगैरह नहीं करते, ऐसे ही डालते। ठीक है कवर आगे अंदर मारो आगे यार बॉल भी खड़ा शॉट कीपर आगे आ रहा है सेंटर एक छोड़ दे अंदर और जाना है वहाँ तो कोई सिग्नल ही नहीं है, मैं फोन करके कुछ नहीं आया। कल डाउन कर रहा था। अरे मैंने पढ़ा और मैं तो दो गोल देखे मैंने वहाँ पे। जल्दी आ जा लाइन देखो शूट क्लियर बैक उधर शौर्य का बस 1 मिनट पढ़ा नहीं है शुक्र क्या भाई अभी इधर हुई है भाई तो उसने में क्या हो गया ना अरे लो जल्दी लो इजी बॉल बैक लेफ्ट राइट बैक आगे हाँ ट्राई कर रहे हैं हम देखो आगे खड़ा है हर बॉल में मारो फील्ड बैग है ना देखो कीपर नहीं है उनका आशीष जी ब्लैक पैंट वाले को निकाल ले ब्रो यू गॉट टू सिट योर नेम्स नॉट ऑन द लिस्ट ना आपका नाम नहीं है ना लिस्ट पे तो आ गया प्लेयर वो फिल्म करना इफ यू वांट टू कीप हिम इन तो उधर का जा किसी को नहीं पता सब सुनाई थी right next to the ball play only. Again. कीपर आगे इनका ऐसे तो चाहिए भाई एक मिनट पीछे कौन है आगे कौन है आप लोग पीछे हो ना उस दिन अमन के साथ मेरा हुआ था मुझे मत मारना बस आजा मार दे आशीष को मारेगा तो बराबर पॉइंट्स पागल सपोर्ट नेगेटिव तो उसका आगे तक पहुंचा ही कस्टमाइज पास ले जाना है यार और क्या करेंगे हिसाब से गेम का सेटिंग चल रहा है उसका एक कवर बना रहे हैं हम सबको वैसे गेम दिलाने की उनके लिए कंफर्टेबल है उसकी वजह सीधा रनिंग पे लेकिन उससे लेफ्ट पैर में गलती से चला जाता है उसका इतना लेफ्ट आगे गुड शॉट है सेंड समवन फॉर डिफेंस बढ़िया बोल वन विद यू आशीष भाई हेटर है ना अनसब्सक्राइब
भाई मेरे को तो उनकी टीम में ही लगता है वहाँ बड़ी ऊपर हाँ पार्क नहीं है सेम कॉल कर लो यार मार दो नहीं मारेगा तेरा घूमना बढ़िया लेके जा फॉल जल्दी लो भाई एक बार मैच करते हैं ठीक है निकल जा बॉल लेके सेकंड टाइम वापस मैच में करेगा आगे जा मेरे पे दोस्त है यार मैं तो घुमा रहा हूँ यार छोटे पास खेलो गुड वन लेफ्ट में करना चाहिए क्या करना चाहिए मैनो ने डिफेंस पे नहीं था लूज यार लेफ्ट अभिषेक बॉल बीच में ग्राउंड टूट गया था भाई पूरा बॉल है ठीक है इंडस्ट्री वाइज एक पूरा हो गया था पूरा सीन हटा दिया वो ऊपर से कपड़ा लगा हुआ था ना लेके जा अंदर की साइड ये नाइस बढ़िया बॉल है बॉल वेरी गुड अच्छा भाई अगेन पीछे आजा ले स्टॉप इट नहीं यार मैं देता हूँ एक सेकंड बढ़िया पास मिलेगा sometimes they are expecting देख मार सीधा मेन वाइज बॉल नीचे आ रही है तेरा रेडी है शॉट के लिए भाई वो करेगी बट वो जब रेडी है तब अगर वो रेडी नहीं है तो नहीं लेना चाहिए कब रेडी है कब नहीं रेडी क्योंकि तेरा विजन कमजोर है ना बाकी सब मतलब और कॉल आउट का वेट कर रहा है मतलब मैं देखता हूँ ऊपर हां मुझे भी देखो जब वेव्स दिखती है बॉडी स्ट्रक्चर दिखता है आ जाओ यार क्या कर रहे हो हाँ पता चल जाता है कौन है मैं अकेला है भाई पीछे ये तो नहीं टेक योर टाइम नहीं पाएगा तो जो ले लो हां बॉल थोड़ा नीच कर तो थोड़ा जल्दी बोल काउंटर अटैक था मेरा पैर टूटा हुआ है अभी पहले उसको बोल दिया ओ गुड अरे रन बस तो खड़े रहे ब्लॉक बोलोगे तो नहीं है वरना है अब वो है क्या हां वहां चले पीछे शॉट पीछे रिंग राइट ऊपर रिंग कवर यार पीछे आ एक बंदा some help more people are sitting here अरे जा रहे हैं तो अभिषेक अच्छा बॉल तो देख बोलना 4 बंदे यहां पे खेलने को रेडी है कवर चाले यार
प्रॉपर सीएम का प्रॉपर ओ वेरी गुड अब तो पता नहीं बहुत बड़ा हो गया शूट है और डिफेंड कीपर हाथ पड़ेगा शॉट बहुत लेट वही मैं वही ऐसे प्रॉपर टीम है पीछे है और खेलना भी लेफ्ट शॉट लेफ्ट वो देखिए चेंज आगे भी जाओ यार गेम पूरा गोल गुड वन यार गुड देख शौर्य देख बस उसकी डिस्ट्रीब्यूशन भी उतनी अच्छी नहीं है जिंदगी दे दो उसको बुला लो यार बुला लो वो मतलब जाओ ना आजा आजा पार वही बैठा हुआ 2 घंटे में खत्म हो गया आजा पार यार अरे आजा पीछे नो प्रेशर ले आओ लाइन राइट ब्रो भाई मेरे को ले लो लास्ट 2 डेज 6 डेज बाद आज से ये 7 डेज बाद तब वो 2 दिन मुझे बहुत सारी चीजें चेक करनी थी उसमें भी तो बहुत लेवल कितने बॉल ले आओ चल या अंदर हाँ मैं हूँ इतना भी नहीं था चेंज करवा रहे राइट साइड उनको यार जो कुछ खुद बोले किसी को लेके जा ऐसे ही गोल यार बे रोक ले इसको आराम से सब अपने हाँ कर दे एक और हाँ और बॉल 3 और 1 लेके जा इसको दिया भी चढ़ना ब्रो चढ़ना तो बहुत गंदा था यार बहुत बढ़िया मेरे को गुस्सा आ गया ना उसके बाद मैं मार नहीं पाया क्योंकि उस टाइम मैं फोकस ही नहीं कर रहा था मैं बच गया आई वाज जस्ट थैंकफुल फॉर माय लाइफ उस टाइम मारा नहीं बस वेट कर पास आया वाइड जाओ ना सारी लेकर गेम बॉल पे आएगी ओ मार दिया एटीट्यूड देख रहे गोल मार सीधा चौड़ा कर देते बीच में कोई यार ज्यादा हुई तो बेसी होती है छोड़ गया हम मना कर देंगे हम नहीं जानते
लास्ट टाइम उन्होंने मारा था भाई, नेपाली ने मेरे अगेंस्ट हेडर जब मैं कॉल कर रहा था, ये अकेला है और उसी पे बॉल मार्क कर रहा था बता बोल दे वो भी है बोल दे अरे कल के लिए पता चलेगा ना बोल दे दादा को बोल रहा था मैं, दादा आगे जस्ट उससे 3 स्टेप आगे बढ़े थे और मैं कह रहा था दादा पीछे आपके ऊपर से बॉल आई और उसने हेडर, और मैं भी थोड़ा चार्ज कर गया और उसने हेडर कर दिया। मेरे को भी रुकना चाहिए था, मेरे को भी बहुत बुरा लगा। कम्युनिकेशन गैप हो तुम लोग कहाँ रहते हो? जाम में चाय पिए ना मैं 30 मिनट दूर रहता हूँ। 30 मिनट मैं भी 20 मिनट वॉकिंग दूर रहता नहीं सेंटर आगे चलो सेंटर दूसरा भैया, हाँ मतलब यही ग्राउंड। हाँ एचएस वाले ग्रुप से ही स्टार्ट हुआ मेरा फुटबॉल रोज। एचएस में 2 बार खेला, फिर एक दिन आशीष भैया का फोन आया कि यहाँ लोग हैं खेल रहे, हम लोग ऐसे ही होते हैं फुटबॉल स्टोरी। चलो वेट कर लेता हूँ कोई ना चल बाय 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 आ रहे ठीक है फर्स्ट टच। तू खुद भी बहुत सेल्फिश करता है, तू खुद भी फक अप करता है इतना ऐसे ये दावत एक्टर है। तेरी एंड चल ठीक है भाई आ जाओ यार बॉल पे छूट सेंटर में हो गया भाई मैंने दुआ की गोल मिस किया बढ़िया बढ़िया बहुत बढ़िया है। लाइन बहुत ही गुड बॉल यार। এটা খেলছিল পিছনে খেলছিল ले लो अंदर फाउल पुश है सांस ले उसमें ऐसा करके मुंह पे लगा के सांस ले देखते तेरा सांस में कितना दम है आ जाओ कमिट नहीं वाइट वाले बीच में आ रहे कार्तिक तेरे हां कमिट कर जा बच्चे ना मिल गया इन्होंने और पीछे सेंटर बढ़िया ब्लॉक है
बॉल सही है ना मानिक? चल निकल आराम से। वो चार्ज करते हुए यार तो बाकी बोलते हैं तो लेडी पूरी होता छाती के नीचे निकल जा आजा वापस जाओ नाइस बॉल है यार बॉल भाई आ रही है फिर जाकर शौर्य सोता नहीं रहता है। नाइस है यार। हां गुड वन। अरे चढ़ के खेलो डिफेंस पे चढ़ के खेलो। चढ़ो चढ़ो तो मोटिवेट कर रहे हैं जैसे आशीष लवली गोल यार। भाई खड़ा रहे अरे मानिक डिफेंस को चढ़ा के खेलना ऊपर स्ट्राइकर पे इतना गैप और बढ़ेंगे 5-4 आजा पास आ जा राइट मैन खाली तुम लोगों का बंदा को के पास आ रहे वापस स्टे चढ़ना सॉरी चढ़ हां यू गॉट इट लाइन से बीट एक आराम से उठा दे आगे बॉल हां यार बॉल आना अरे नहीं मस्त अंदर आउट डिफेंस है भाई बाहर आने भी बात है भाई टीम का स्कोर क्या है जीत रहे हार रहे क्या करते हैं 5-4 हम 1 डाउन है बोल भाई आपकी बात है अरे मेरा नाम अरे अभिषेक था ना तो कोई और है बढ़िया हां संजय भाई तीर में मार रहा है मारा नहीं यार भाई आशीष इसके साथ सबका क्यों लगता है भाई आज भी मेरा भी लगा था हाँ भाई हेलो आगे आ जाएगा चल जा बढ़िया हाँ इजी क्या अरे कोई ना मार भाई ओ भाई इजी हाँ गरम मत करो ना 10 मिनट का गेम बाकी आजा चलना कोई नहीं गरम करो कोई बात नहीं भाई शाम में पीरियड आ जाएगा आराम से ब्रो जल्दी यार क्लियर आने की बहुत धीरे है अंदर जा चढ़ो ना शॉट मत लेने दो ना आगे लिया ना बस सामने पोस्ट टारगेट है शॉट टारगेट
ऑफ टार्गेट वो ना आउट ऑफ टार्गेट वो तीन काठी तर राखते बोलले ना है पोस्ट लागले ऑफ टार्गेट ना शॉट्स ऑन टार्गेट আছে পোস্ট রাখনা চলনা দেখাও সে ঢুকুক না ভাই না তাহলে কি বলছি তিন কাঠি ভেতরে মাঝখানে প্লেস করে ওইখানেই থাকলে অন টার্গেট বাইরে লাগলেও অফ টার্গেট लेके लेके यार तीनों सेम हो चढ़ना कोई नहीं ठीक है अरे दुआ पीछे क्यों खेल रहा है आगे जा दुआ ये नहीं चलेगा या तो टिपिकल डिफेंडर हो या फिर आगे जा दादा ऐसा बंद आगे जा नहीं पीछे बाहर हो गई थी बात अंदर के बाहर हो गई 100% अभी यार ठीक है ना कोई ए भाई रॉन्ग कॉल फाउल कीपर चेंज करके कोई आग लगा ना भाई रोहन क्या बोला भेजा ही नहीं अभी तक। एक बार फोन करिए, एक बार फाउल है भाई मार कर रहा है फोन करिए, एक बार रोहन को। हम लोग का साथ मैच नहीं देखा सऊदी वाले का अबे कल 9 से 10:30 गेम तो रिवेंज गेम है ठीक है नेपाल वो तो प्लेयर्स के ऊपर डिपेंड है जो लास्ट दिन हराया था ना हम लोग वापस देख निखिल है देख तेरा का नाम डाल दिया मैंने हम लोग तो जगह नहीं हो रहा अभी मेरे को थोड़ा कंफर्मेशन में तो मिलने दे फिर राहुल को घुसा लेंगे पिकअप गेम है ना तो ऋषभ मिलिंद अभी के लिए तू 6 जन हो गए क्या या 5 हो आ बॉय चिरू और चिरू भाई ले ना बॉल देख अब आशीष से बात देख सीधा देख क्योंकि मिलिंद का अभी कंफर्म नहीं है ठीक है डाल अबे सुन तू एक बार आशीष को कॉल ही कर आशीष को अभी मत कर अभी वो रिकॉर्डिंग कर रहा है इसका आगे आ जाओ यार टच देख अपने क्या बोले? जल्दी चिरू को मैसेज डाल दिया क्या ठीक है चिरू का मतलब के लिए रहने देंगे चिरू प्रॉपर सीन खेलते हैं भाई पकड़ के राहुल और इतना दिन के बाद आ रहा है ना हुआ गया हुआ उनके मार दे ओ शॉट है यार गुड शॉट जान दे जीत रहा है क्या छक्का मार पकड़ ले साथ से पकड़ अर्जुन आएगा ना ब्रो ना चेंज कर ले भाई चप्पल में अरे ऐसे ही खड़ा हो जाना दादा आ रहा है नहीं गोल क्यों खेलता एखादे ठोकना ये खुला नहीं है खुला है आजा मानिक बाहर आजा हो गया टाइम। नहीं हुआ अभी रुक ना दादा को सेव करने दे क्या हो गया भाई पे गाड़ी है अरे नहीं मेरे जगह बंदे खेल रहे हैं तो खेल रहे हैं अरे हम लोग खेल रहे हैं 6:30 से इसीलिए थक गए क्या? राइट में गुड है यस +2 एक और छोड़ के एक चढ़ो यार
आएगा आएगा आराम से भाई क्या है शोल्डर था ब्रो। तो भाई कहाँ खेल रहा तू, कब रफ खेल रहा है यहाँ पे? अरे ये थोड़ा ना लेगा यार फाउल नहीं ले रहा बट ब्रो क्या देख रहा ब्रो तू भी ऐसे ही खेल रहा था भाई एक दिया तू भाई तू मेरे साथ सबके साथ ऐसे ही खेल रहा है तू स्टार्टिंग से ही ऐसे खेल रहा है कितने नंबर ब्रो यार शोल्डर टू शोल्डर मत कर कट इट आउट लास्ट 2 मिनट्स कट इट आउट चल चल यहाँ पे ऊपर निकलना पड़ेगा ऊपर निकल चल ठीक है साइड बनोगे बॉल बैक अंदर जा या अरे आगे देखे भाई देख के यार यार अब तो करो प्लीज यार आ जा यार निखिल खड़ा है भाई हां बिल्कुल के राजी नहीं है बंदा अबे भाई वेट कर मारेगा उसको मार ऐसी बात है कि 3 ऑन 1 मारूंगा वहां पे अरे ब्रो आई couldn't have taken more than half a touch और क्यों जबरदस्ती इसको जाओ कीपर भाई फुट चले कीपर हाथ में ले सकता है भाई पीछे भी है बढ़िया अरे नहीं क्लियर ओ नाइस बढ़िया भाई तू मार के खेल रहा अपनी बारी में रो रहा है उधर बात तो और गुड वन आपको नहीं कर लगी मुझसे थी लगी इनसे थी लगी मुझसे थी भाई ठीक है लास्ट में क्लियर कवर मैन चेक कवर अपने भाई वो घसीट के लेके चला गया पैसे भाई मार दे अंदर यार अब तो ये कौन सी हाथ में थी देख अब ये भाई तू नीचे आ गलती नहीं है भाई वो ऐसे आ भाई तू मेरे वो ऐसे आएगा तो सांड की तरह तो लगेगी ना नीचे आया यार भाई फुटबॉल भी नहीं होता है कोई नीचे आएगा लगेगी ठुकेगा देगा मारो टाइम आउट हो गया भाई। लेके जा अंदर बोल प्लीज डिफ्लेक्ट 12 चौथे बाहर आउट
अरे शाबाश हाँ ठीक है रन करेगी वो ऐसा आउटर मारना एक बार जाओ ना एक बार अबे कहाँ आउट नहीं आउट है ये रहा भाई पूछ ये रहा भाई ये रहा अच्छा ठीक है सही है तुझे अरे भाई कैमरा वहाँ यार भाई बाहर से मत बोलो ना खेलने दो उनको बोलो या बॉल है यार पूरा बॉल मांग रहे आराम से डोंट कमिट गुड ब्लॉक स्टे ऑन लाइन लाइन सेंटर हाँ ठीक कर दे अंदर सीधी खेल मैन चेक बॉल क्या लेगा भाई अंदर लेकर ना भाई कोई नहीं है शान आ गई एक बार उसको दे अंदर आगे करते अबे भाई बात नहीं करेगा देखा नहीं भाई सॉरी यार सॉरी का चांस नहीं हाँ अगेन फिनिश गुड शॉट प्ले सेंटर हाँ अपना या आजा यार आराम से अरे यार इस बार नहीं है अरे यार मैं पीछे गिर रहा हूँ भाई टाइम हो गया।